देखो ये जो आवाज़ था ना, तो मशीन जो 3-4 साल हो गया ना पुराना, तो इसके कारण ये जो है ना, ये दोनों गोटी घिस गया है। देखो ढीला है ना। यही दोनों गोटी जब घिस जाता है तो जो आवाज़ जैसे ये क्लच है ठीक, तो जब लास्ट होता है ना तो ये ब्रेक है, तो ये ब्रेकवा जब लगता है ना तो ये है ना जी हल्का ऊपर नीचे होता था, इसी के कारण ही दोनों बचता था ना, जो पूरा आवाज़ चोई चोई करता था, इसका पहले आवाज़ था।